आज की डेट में छोरा सबके स्टेट सा पे गीत बसे मन में और छाप छोड़ा चेष्टा पे आगे कोना टाइम दिए कार्ड सारे बैम गदा गद हो रहा कॉपी और गैल्टी का पेस्टा पे आपको मेरे साइड से एक 500 वाट का केन स्टार का मिक्सर ग्राइंडर बिल्कुल ही फ्री मिलेगा और इसमें आपको 3 जार बिल्कुल ही फ्री मिलेंगे और इस प्रोडक्ट में आपको 2 साल की वारंटी और इस मिक्सर ग्राइंडर के मोटर पे आपको 5 साल की वारंटी बिल्कुल फ्री मिलेगी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू एसआर मोबाइल हब केरेडारी। आज का इस वीडियो में मैं आप सबों के लिए बहुत ही खास ऑफर लेके आया हूं, तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा, बिकॉज कहीं ना कहीं आपका प्रॉफिट ही होने वाला है। तो आज का ये ऑफर स्पेशली ओप्पो का होने वाला है। अगर आप ओप्पो का कोई भी मॉडल लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल ओप्पो का A6 Pro, ओप्पो का A6X, ओप्पो का K14X, ओप्पो का A6, ओप्पो का A6s और लास्ट वन इज ओप्पो का F31। अगर ये 6 फ़ोन में से कोई भी एक